सो गाइस फाइनली हम बस पकड़ चुके हैं उज्जैन के लिए और भाई साहब लेट होते होते बचे थोड़ा देर के लिए बस ज़्यादा से ज़्यादा 3-4 मिनट का था बस, लेकिन फाइनली हम बस पकड़ चुके हैं। कहाँ जा रहे हैं हम? भागले भागले ये ब्रो हाँ सही कह रहा है, नहीं काम नहीं करती, गुस्सा दिला दिया यार।